हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल फार्मिंग एनिमल एंड पोल्ट्री बिजनेस आइडिया। फ्रेंड्स, जैसा कि हमने एक वीडियो पहले भी बनाई है कड़कनाथ और RIR ब्रीड के बारे में, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे इनको दिए जाने वाले लीवर टॉनिक और गुड़ के पानी से क्या क्या फ़ायदा होता है और कितने जल्दी हमारे चिक्स ग्रो करते हैं। फ्रेंड्स, तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो पे। अगर आप वीडियो पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड बेल आइकन और शेयर करना ना भूलें फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आज हमारे चिक्स 26 डे ओल्ड के हो चुके हैं और ये काफ़ी जल्दी ग्रोथ कर रहे हैं। इन्हें मैंने 2 बार लीवर टॉनिक और राइसिंग पाउडर सारे में मिक्स करके इन्हें दे रहा हूँ। अभी आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि बर्ड काफ़ी बड़े हो चुके हैं। जो इनके साथ के 15 दिन के चिक्स और थे वो भी अभी हमने मिक्स नहीं किया है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, हमने आज कुछ बर्ड नए बर्ड्स मंगाए हुए हैं, ये भी हमने अलग से रखे हैं क्योंकि इन्हें भी हम मिक्स नहीं करेंगे। इनको मिक्स करेंगे हम 1 मंथ के बाद, क्योंकि इन्हें मिक्स करने से मोर्टेलिटी का खतरा बना रहता है, क्योंकि चिक्स के साथ कोई भी बीमारी आपस में मोर्टेलिटी हो सकती है, इसलिए हम अभी इन्हें मिक्स नहीं करेंगे। तो पहले इन्हें मिक्स करेंगे 1 मंथ के बाद। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के हैं। आगे हम आपको बताएंगे इन्हें लीवर टॉनिक कैसे दिया जाता है और कितना दिया जाता है फ्रेंड्स, इसके क्या क्या फ़ायदे होते हैं, ये हम आपको बताएंगे आगे वीडियो में। तो बने रहिए फ्रेंड्स। आप देख रहे हैं कि काफ़ी हेल्दी हैं, काफ़ी बहुत जल्दी ग्रोथ कर रही हैं, काफ़ी एक्टिव हैं फ्रेंड्स। चिक्स अभी क्या कहते हैं इन्हें, जो मैंने ये चिक्स बर्ड मंगाए थे मेरे एक भी मोर्टेलिटी नहीं हुई थी फ्रेंड्स। तो हम अब बात करेंगे इन्हें दिए जाने वाले लीवर टॉनिक और उसके फ़ायदे के बारे में। तो फ्रेंड्स, हमें लीवर टॉनिक 5 ml 100 बर्ड के लिए देना है पानी में मिक्स करके, जैसे कि आप देख रहे होंगे वीडियो पे। मैंने इन्हें 2 बार दे चुका हूँ लीवर टॉनिक और राइसिंग पाउडर भी दे रहा हूँ फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, जो हमने नए चिक्स मंगाए थे इन्हें मैं अभी गुड़ का पानी दे रहा हूँ। 2-3 घंटे करीब इन्हें गुड़ का पानी देना है फ्रेंड्स, क्योंकि अगर हम किसी जगह से या दूसरी जगह से इन्हें शिफ्ट करते हैं तो ये काफ़ी संभावना होते हैं, जिसकी वजह से इन्हें मोर्टेलिटी का खतरा बना रहता है। तो हमें इन्हें सुबह 3-4 घंटे क्या कहते हैं गुड़ का पानी देना है। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स। थैंक यू। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख रहे हैं लीवर टॉनिक 1 लीटर पानी में